अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं universal.com। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मौसमी नज़ला ज़ुकाम और खुश्क खांसी की वजूहात और उनका घरेलू इलाज कैसे किया जाए। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। मौसम सरमा में गले में खराश, खांसी, नज़ला और ज़ुकाम हर दूसरे फर्द का मसला है। 90% अफराद को साल में कम से कम एक मरतबा खुश्क खांसी और नज़ला ज़ुकाम से वास्ता ज़रूर पड़ता है और कुछ अफराद ऐसे भी होते हैं जो साल में 2 या 3 बार इन बीमारियों का शिकार होते हैं। खुश्क खांसी और नज़ला ज़ुकाम का सबब बनने वाले बेशुमार वायरसेस होते हैं जो खास तौर पर सर्दियों के आगाज में हम पर हमलावर होते हैं और हमारा जिस्म इनमें से किसी को शिकस्त देने के लिए दफाई हिकमत अमली तरतीब देने में कामयाब नहीं होता। ये वायरसेस नाक, चेहरे की हड्डियों के दरमियानी हला, हलक और फेफड़ों के ऊपरी हिस्सों पर हमलावर होते हैं। अगर खुश्क खांसी, नज़ला ज़ुकाम 14 दिन से ज्यादा अरसे तक जारी रहे तो समझ जाइए कि वायरस ने नाक, गाल और पेशानी की हड्डियों में जहां हवा भरी होती है अपना ठिकाना बना लिया है और वहां मौजूद झिल्लियां सोजिश का शिकार हो गई हैं। इस तिब्बी सूरत हाल को साइनोसाइट्स भी कहते हैं। खुश्क खांसी का अगर बर वक्त इलाज न किया जाए तो आगे जाकर ये दमे या किसी दूसरी बड़ी बीमारी का बायस भी बन सकती है। इसकी अलामतों में नाक बंद होना या नाक बहना, चेहरे की हड्डियों में दर्द या दबाव महसूस करना, खांसी, थकावट और बाज़ औक़ात बुखार शामिल है। बाद मरीजों में मुसलसल खुश्क खांसी का सिलसिला शुरू हो जाता है। अगर आपको खुश्क खांसी है तो इन तजावीज़ पर अमल करके खुश्क खांसी पर काबू पाया जा सकता है और अगर फिर भी खांसी ठीक न हो तो अपने मुआलिज से रुजू करना जरूरी होगा। खुश्क खांसी पर काबू पाने के लिए नमक और नीम गर्म पानी के गरारे करना बेहद मुआवन साबित हो सकता है। हल्दी या गर्म पानी के बाब लेना भी काफी हद तक मौसर साबित हो सकता है। अगर आपको खुश्क खांसी है तो इसके लिए जरूरी है कि आप ज्यादा से ज्यादा पानी पिए और ऐसी ग़िज़ा का इस्तेमाल करें जिससे गला खुश्क न रहे। अनानास के अंदर ब्रोमीलियन नामी जुज़ पाया जाता है जिसमें बेहतरीन एंटी इन्फ्लामेटरी हैसियत पाई जाती है। खुश्क खांसी में ताज़ा अनानास इस्तेमाल करना भी मुफीद होता है। बहुत से खुश्क मसाला जात में एंटी इन्फ्लामेटरी हैसियत पाई जाती है जो कि गले में खराश और खांसी के खिलाफ असर कुन साबित होती है। इन मसाला जात में दारचीनी काफी मुफीद है। जिन लोगों को नज़ला ज़ुकाम के साथ मुसलसल खांसी की शिकायत होती है इनमें आम तौर पर खांसी के शरबत से भी कोई फायदा नहीं होता क्योंकि वह बलगम को हलक में उतरने से नहीं रोक सकता। इस सिलसिले में डॉक्टर्स मरीजों को स्प्रे या ड्रॉप्स की सूरत में स्टीरॉयड तजवीज़ करते हैं ताकि साइनसिस की सोजिश को कम किया जा सके। इस परेशानी से बाहर निकलने का एक और मुफीद रास्ता ये है कि नमक मिले पानी से नाक के नथनों को बजरिया पुचकारी गुसल दिया जाए। इस मकसद के लिए तकरीबन आधा लीटर पानी में 1 चाय के चम्मच की मकदार नमक और इतना ही खाने वाला सोडा मिला लें और फिर इस महलूल को किसी महफूज कंटेनर में फ्रिज के अंदर रखें और जब जरूरत हो इस महलूल को हाथ में भरकर नाक में खींचें। दिन में 2 बार ऐसा करने से सोजिश कम होगी। और स्टीरॉयड के लिए डॉक्टर के पास जाने से पहले बहुत से मरीज फाका महसूस करने लगेंगे, लेकिन अगर नमक के महलूल को नाक में अडेलने के बावजूद 1-2 हफ्ते तक खांसी जारी रहे तो फिर मुमकिन तौर पर स्टीरॉयड की जरूरत हो सकती है। इस इलाज से 2-3 हफ्ते में खांसी खत्म हो जानी चाहिए, लेकिन अगर अलामतें ज्यादा अरसे तक बरकरार रहें तो किसी स्पेशलिस्ट डॉक्टर से रुजू करें। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लीजिए और अब मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।